मैं आपको आज बताऊंगा अपने लैपटॉप के कीबोर्ड को कैसे मैकेनिकल कीबोर्ड में बदलें। क्रोम ओपन कर लेना है आपको और यहाँ पे सर्च करना है मैक वाइब्स। जैसे ही आप एंटर करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अभी सिंपली आपको यहाँ पे डाउनलोड बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक कर देते कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। नीचे जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो कुछ आपको वर्जन्स देखने को मिलेंगे। ये सारे वर्जन से आप कोई सा भी डाउनलोड कर सकते हैं इनमें से। तो मैं अभी इसमें से सबसे ऊपर वाला डाउनलोड कर लेता हूँ। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है मेरा। ये देख सकते हैं आप। मेरे पास पहले से डाउनलोड इंस्टॉल था तो मैं इसको ओपन करके आपको चेक कराता हूँ।